कराए जा, विग्रहे महाते जाए धीमहि, तन्नः सूर्यः प्रचोदयात्। ओम गं गणपते नमो नमः, मां धरती नमो नमः, मां गंगा नमो नमः, नमो विष्णु नमो लक्ष्मी नमो नमः, नमो शिव नमो पार्वती नमो नमः। शिव परिवार की जय, महालक्ष्मी की जय। आज मैं विजय लक्ष्मी गुप्ता अपने शिव विजय लक्ष्मी गुप्ता चैनल पर आरोग्य को प्रदान करने वाले देवता धन्वंतरी की चालीसा का पाठ करूंगी तथा धनतेरस की भी चर्चा करूंगी। कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी धनतेरस भारत में हिंदुओं के लिए एक विशेष दिन माना जाता है, क्योंकि इसी दिन आरोग्य को प्रदान करने वाले देवता धन्वंतरी का जन्म हुआ था। इसी दिन देवताओं के कोषाध्यक्ष धन के देवता की भी पूजा की जाती है। धनतेरस के दिन मृत्यु के देवता यमराज का भी पूजन किया जाता है। संध्या काल के समय यम को दीपदान की प्राचीन परंपरा है। धनतेरस के दिन धन्वंतरी के पूजन धन्वंतरी चालीसा का विशेष महत्व है। इस दिन सोना चांदी पीतल तांबा आदि के आभूषण या बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। अब मैं धन्वंतरी चालीसा का पाठ करूंगी। दोहा। करूं वंदना गुरु चरण रज, हृदय राखी श्री राम, मातृ पितृ चरण नमन करूं, प्रभु कीर्ति करूं बखान। तव कीर्ति आदि अनंत है, विष्णु अवतार भीषक महान, हृदय में आकर विराजिए जय धन्वंतरी। चौपाई। जय धन्वंतरी जय रोगारी, सुन लो प्रभु तुम अरज हमारी, तुम्हारी महिमा सब जन गावे, सकल साधु जन ही हर सावे। शाश्वत है आयुर्वेद विज्ञाना, तुम्हारी कृपा से सब जग जाना, कथा अनोखी सुनी प्रकाशा, वेदों में ज्यों लिखी ऋषि व्यासा। कुपित भयउ तब ऋषि दुर्वासा, दीन सब देवन को श्रापा, श्रीहीन भय सब तब ही दर, दर भटके हुए दरिद्र ही, सकल मिलत गए ब्रह्मा लोका, ब्रह्म विलोकत भयो अशोका। परम पिता ने युक्ति विचारी, सकल समीपे गए त्रिपुरारी, उमापति संग सकल पधारे, रमापति के चरण पखारे। आपकी माया आप ही जाने, सकल बद्ध कर खड़े पयाने, एक उपाय है आप ही बोले, सकल औषध सिंधु में घोले, क्षीर सिंधु में औषध डारी, तनिक हसे प्रभु लीला धारी। मंद्राचल की मथानी बनाई, दानों से अगुवाई कराई,
देव जनों को पीछे लगाया, तल पृष्ठ को स्वयं हाथ लगाया, मंथन हुआ भयंकर भारी, तब जन में प्रभु लीला धारी, अंश अवतार तब आप ही लीना, धनवंतरी ते ही नाम ही धीना, सौम्य चतुर्भुज रूप बनाया, स्तवन सब देवों ने गाया, अमृत कलश लिए एक भुजा, आयुर्वेद औषध कर दूजा, जन्म कथा है बड़ी निराली, सिंधु में उपजे घृत जो मथानी, सकल देवन को दी नहीं कांति, अमर वैभव से मिटी अशांति, कल्प वृक्ष के आप हैं सहोदर, जीव जंतु के आप हैं सहचर, तुम्हारी कृपा से आरोग्य पावा, सुदृढ़ वपु अरु ज्ञान बढ़ावा, देव भिषक अश्विनी कुमारा, स्तुति करत सब भिषक परिवारा, धर्म अर्थ काम अरु मोक्षा, आरोग्य है सर्वोत्तम शिक्षा, तुम्हारी कृपा से धन्य राजा, बना तपस्वी नर भू राजा, तनय बन धन्व घर आए, अब्ज रूप धनवंतरी कहलाए, सकल ज्ञान कौशिक ऋषि पाए, कौशिक पौत्र सुश्रुत कहलाए, आठ अंग में किया विभाजन, विविध रूप में गावे सज्जन, अथर्ववेद से विग्रह कीन्हा, आयुर्वेद नाम तेहि दीन्हा, काय बाल गृह ऊर्ध्वांग चिकित्सा, शल्य जरा दृष्ट्र वाजीसा, माधव निदान चरक चिकित्सा, कश्यप बाल शल्य सुश्रुता, जय अष्टांग जय चरक संहिता, जय माधव जय सुश्रुत संहिता, आप है सब रोगों के शत्रु, उदर नेत्र मस्तिष्क अरुजत्रु, सकल औषध में है व्यापी, भीषक मित्र आतुर के साथी, विश्वामित्र ब्रह्म ऋषि ज्ञानी, सकल औषध ज्ञान बखानी, भारद्वाज ऋषि ने भी गाया, सकल ज्ञान शिष्यों को सुनाया, काय चिकित्सा बनी एक शाखा, जग में फहरी शल्य पताका, कौशिक कुल में जन्मा दासा, भिष कवर नाम वेद प्रकाशा, धनवंतरी का लिखा चालीसा, नित्य गावे होवे वाजीसा, जो कोई इसको नित्य ध्यावे, बल वैभव संपन्न तन पावे। दोहा। रोग शोक संताप हरण, अमृत कलश लिए हाथ, जरा व्याधि मद लोभ मोह, हरण करो भीषक नाथ। इति श्री धन्वंतरी चालीसा।